ये बिल्ली के बच्चों के लिए हमने घर बनाया क्योंकि उनका घर टूट गया। पीछे घर टूट रहा है तो इनका जो घर था वो टूट गया। बिल्ली इनको हमारे पास छोड़ गई, फिर हमने इनका घर बनाया। आती है बिल्ली, वो दूध पीती है। इनके पास थोड़ी देर। आउच! कुत्ते, मेरा हाथ काट लिया तूने रोटी की जगह। धुप च छुट्टी पई, अद्धी छां लगदी, अद्धी धुप लगदी गुगड़ुआ नूं।